नमस्कार ब्रेकिंग न्यूज को स्वागत। न्यूज 7 महाप्रभा स्टिंग ऑपरेशन सिरप स्लो पॉइजन को नहीं एक्शन। पश्चिम ओडिशा रे बेआईन कप सिरप कारोबार मामलार प्रसारण पर तत्पर देखाई प्रशासन। पदक्षेप नेबा पई ड्रग्स कंट्रोल बोर्ड को निर्देश दिया जाइथिबा कहिसंती स्वास्थ्य सचिव निकुंज बिहारी धल। विशेषकर ओडिशा छत्तीसगढ़ सीमार चलीथिबा कारोबार नहीं पदक्षेप नेबा को निर्देश दिया जाइछे। विभिन्न स्थान में चढ़ाऊ चेकिंग सहित मॉनिटरिंग करिबा पई मध्य राज्य स्वास्थ्य विभाग पक्षरु निर्देश दिया जाइछे। न्यूज 7 स्टिंग ऑपरेशन सिरप स्लो पॉइजन प्रसारण पर एक्शन मोड को आसीथिला पुलिस। एबे सुधा विभिन्न स्थान में 13 जन को गिरफ्त करा जाइथिबा बेले पश्चिम ओडिशा रे कप सिरप नेटवर्क चलाइथिबा बलांगीर सान नेगी को पुलिस भुवनेश्वर उठाई नैछे। सेहिपरि नुआपड़ा जिलार किंगपिंग कुहा जाउथिबा आबिद हुसैन को मध्य गिरफ्त करिछि पुलिस। ड्रग्स कंट्रोलर को जो आमर वेस्टर्न ओडिशा जोड़ा बेसिकली छत्तीसगढ़ बॉर्डर से आमर इनफॉरमेशन थिला ये जो कोडेन कप सिरप एमती सब आसूची तेणु कार्यानुष्ठान ग्रहण करने तेणु आमर विजिल यही प्रकार विल कंटिन्यू टू डू द एनफोर्समेंट। तेज जो भाव में स्वास्थ्य सचिव सूचना देउथिले जे केवल ओडिशा रे नुहे सीमारे मध्य एथरक एहा उपरे एक्शन नियाजिवो। स्टिंग ऑपरेशन सिरप स्लो पॉइजन जो भाव में न्यूज 7 प्रसारण करा जाइथिला ताकू नै एक्शन देखा देछि। गोटिए परे गोटिए एभली 13 जन को उठा जाइछि एवं मास्टर माइंड को मध्य उठा जाइछि। भुवनेश्वर रे बलांगीर सान नेगी को पुलिस उठाइथिला। सेहिपरि नुआपड़ा जिलार किंगपिन कुहा जाउथिबा आबिद हुसैन को मध्य पुलिस गिरफ्त करिछि। तेबे पदक्षेप नेबा पई ड्रग्स कंट्रोल बोर्ड को निर्देश दिया जाइथिबा कहिसंती स्वास्थ्य सचिव निकुंज बिहारी धल। विशेषकर ओडिशा छत्तीसगढ़ सीमार चलीथिबा कारोबार नहीं पदक्षेप नेबा को निर्देश दिया जाइछे। विभिन्न स्थान में चढ़ाऊ चेकिंग सहित मॉनिटरिंग करिबा पई मध्य राज्य स्वास्थ्य विभाग पक्षरु निर्देश दिया जाइछे। न्यूज 7 स्टिंग ऑपरेशन सिरप स्लो पॉइजन प्रसारण पर एक्शन मोड को आसीथिला पुलिस। एबे सुधा विभिन्न स्थान में 13 जन को गिरफ्त करा जाइथिबा बेले पश्चिम ओडिशा रे कप सिरप नेटवर्क चलाइथिबा बलांगीर सान नेगी को पुलिस भुवनेश्वर उठाइछे। सेहिपरि नुआपड़ा जिलार किंगपिन कुहा जाउथिबा आबिद हुसैन को मध्य गिरफ्त करिछि पुलिस। तेबे एहा मध्यरे पुलिस अटकिबो नाही। आहुरी जेउ माने मध्य रैकेट रे संपृक्त रहिछंती सेमानकु मध्य यथा शीघ्र गिरफ्त कराजिबो बोली पुलिस सूचना दैछे। तेबे एहा भितरे स्वास्थ्य सचिव निकुंज बिहारी धल सूचना दैछंती जे कप सिरप मामला प्रसारण पर न्यूज 7 रे प्रशासन वर्तमान जो भली भाव में पदक्षेप ग्रहण करुछि सेथरु आउ गोटिए पदक्षेप हैला ड्रग्स कंट्रोल बोर्ड को निर्देश दिया जाइछे। ओडिशा छत्तीसगढ़ सीमार चलीथिबा कारोबार नहीं पदक्षेप नेबा को एही निर्देश दिया जाइथिबा स्वास्थ्य सचिव निकुंज बिहारी धल सूचना दैछन्ते। विभिन्न स्थान में चढ़ाऊ चेकिंग सहित मॉनिटरिंग करिबा पई मध्य राज्य स्वास्थ्य विभाग पक्षरु निर्देश दिया जाइछे। केवल ओडिशार नुह ओडिशा बाहर मध्य केउ केउ स्थान को एही रैकेट चेर लंबी थिला तार पूरा खोलताट आरंभ होइछे।